आपको लगता है एयरक्राफ्ट का टायर छोटा होता है? असल में वो एक बीस्ट है। सोचिए एयरबस A380 दुनिया का सबसे बड़ा पैसेंजर प्लेन। इसके हर टायर की हाइट 4 फीट और विड्थ 18 इंच होती है। और सिर्फ साइज नहीं, ये टायर 30 टन से ज्यादा वेट उठा सकता है। जब प्लेन 150 माइल्स पर आवर की स्पीड से लैंड करता है, टायर 0 से 150 तक घूमने लगते हैं 1 सेकंड से भी कम टाइम में। ये इम्पैक्ट कैसा होता है? जैसे एक ट्रक को आसमान से गिराया जाए बार बार। और इतना प्रेशर झेलने के लिए इन टायर्स में हवा नहीं, नाइट्रोजन भरी जाती है। क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन हीट पर ज्यादा नहीं फैलती और प्रेशर में फायर कैच नहीं करती। तो अगली बार जब आप स्मूथ लैंडिंग करें, थैंक दोस जायंट टायर्स जो हर दिन चुपचाप कमाल करते हैं। क्या आपको ये फैक्ट पता था? कमेंट में बताओ।